कमला नेहरू प्राणी संग्रहालय में बब्बर शेर गश्त खाकर गिर जाने के बाद होश में नहीं आया। शेर की इस तरह मौत का कारण चिड़ियाघर प्रबंधक ने पैरालिसिस अटैक के साथ ही हार्ट में ब्लॉक होना बताया है। पोस्टमार्टम के बाद इसकी पुष्टि हो पाएगी। 14 माह के शेर का पोस्टमार्टम अथॉरिटी वन विभाग और प्रभारी की उपस्थिति में किया जाएगा। चिकित्सकों ने बताया कि वन प्राणी संरक्षण अधिनियम के अनुसार पोस्टमार्टम के दौरान सभी ऑर्गन की जांच की जाएगी। वहीं दूसरी ओर शेर की मौत के बाद चिड़ियाघर में गम का माहौल बना हुआ है। अथॉरिटी का नियम होता है कि फोटोग्राफी होना बहुत ज़रूरी है। उसका सारे ऑर्गन, सुपरफिशियल ऑर्गन, नेल्स, मूंछ के बाल वगैरह सबके का स्पेसिफिकली उसको पॉइंट आउट कराना होता है और वीडियोग्राफी करा के फिर उसको सही तरीके से उसको सारे ऑर्गन इकट्ठे करके उसको सील करके और उसको बाकायदा लकड़ी में पूरा बोस रख के जलाया जाता है। जी, ये 14 माह का था और ये इंदौर जू की पैदाइश है, तो अभी तो यंग एज में था, लेकिन इस एज में वाकई में पैरालिसिस होना थोड़ा इसलिए था कि क्या होता है कि अगर पैरालिसिस हुआ तो कहीं ना कहीं खून के थक्के को जमा होना बहुत ये इंडिकेट करता है और वो थक्के या तो दिमाग में जाके फंसते हैं या हार्ट में जाके फंसते हैं। तो ऐसा सिम्टम अक्सर हार्ट अटैक में ही देखे जाते हैं, जब खून का थक्का बनकर अचानक से उसकी मौत हो जाती है। तो ये पैरालिसिस में इस तरह के सिम्टम अक्सर ऐसा सुनने में आता है कि ऐसा होता ही है। बाकी पोस्टमार्टम करके पता लग जाएगा अभी सारे डिटेल्स। ठीक है।